दोस्तों, क्या आप भी परेशान हैं अपने कानों में सीटी बजने से? यानी कि आपके कानों में सीटी बजने जैसी आवाज़ आती है, यानी कि आपको टिनिटस की प्रॉब्लम हो चुकी है। यदि हाँ, तो ये वीडियो देखना पूरा। दोस्तों, आपके कानों में चाहे सीटी बजती हो या फिर साए साए की आवाज़ आती हो या फिर कानों में दर्द है या फिर दोस्तों आपके कानों में इन्फेक्शन है, तो ये जो मैं नुस्खा आपको बताने जा रही हूँ, ये नुस्खा आपके कानों में जो सीटी बजती है वो बिल्कुल बंद हो जाएगा। कानों में सिसकारी, दहाड़ जैसी आवाज़ें, कानों का बजना, आवाज़ का कानों में गूंजते रहना टिनिटस के प्रमुख लक्षण है। यह आवाज़ों की समस्या गंभीरता के अनुसार कम या ज़्यादा तीव्रता के लिए होती है, तो आप घबराएं नहीं। ये जो नुस्खा मैं आपको बताने जा रही हूँ, ये नुस्खा आपके कानों में सीटी की आवाज़ को जड़ से ख़त्म करेगा। तो आपको करना क्या है, आपको ले लेना है एक प्याज यानी कि ऑनियन। ये जो प्याज है, आपके कानों में चाहे सीटी बजती हो या फिर दर्द हो या फिर आपके कानों में साँ साँ की आवाज़ आती हो, दोस्तों इस नुस्खे का इस्तेमाल करिए। आजकल होता क्या है कि सभी लोग ईयरफोन यूज करते हैं, मोबाइल को तेज़ आवाज़ में सुनते हैं, गाने वगैरह तेज़ आवाज़ में सुनते हैं, उससे भी हमारे पर्दे में क्या होता है, नुकसान पहुंचता है। तो आप इस नुस्खे का इस्तेमाल करिए और आप अपने टिनिटस को सही करिए। तो आपको करना क्या है, प्याज को ग्रेट कर लेना है। आप चाहो तो ग्रेट कर लीजिए यानी कि कद्दूकस कर लीजिए या फिर इसको कुचल लीजिए। और हमें इसका क्या चाहिए, जूस। प्याज का रस हमें लेना है। प्याज का रस दर्द, सूजन और आपको मैं बता दूं, जो साए साए सीटी बजने की आवाज़ होती है ना, सब सही करता है। यानी कि ये जो प्याज का रस है, हमारे कानों में जो मांसपेशियां होती हैं, नस नाड़ियाँ होती हैं, उनको ये सही करेगा। क्योंकि जो सीटी बजने की आवाज़ आती है ना, ये हमारे कानों की नस नाड़ियों को क्या करता है, गड़बड़ कर देता है, ठीक है ना, असहज कर देता है। तो इसलिए उनको सही करने के लिए अपने कान में सीटी बजने की जो आवाज़ आती है आपके कानों में, उसको सही करने के लिए आपको प्याज का रस लेना है, ताज़ा निकालना है। रस लेकर के इसको आपको करना है गरम, यानी कि इसमें एक उबाल आ जाए। इसको बहुत ज़्यादा आपको गाढ़ा वगैरह नहीं करना है। आप देख सकते हैं ये प्याज हमारा गर्म हो चुका है, इसमें एक उबाल भी आ चुकी है। तो अब हम गैस का फ्लेम कर देंगे बंद। धीमी आंच पर इसको बनाइएगा, ठीक है ना। अब इसके बाद में आपको क्या करना है, इसको छान लेना है। गरम गरम ही इसको आप दूसरी कटोरी में छान लें। और दोस्तों, आप सभी लोगों का नम्रता भदौरिया चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, आपको करना क्या है, इसको गरम गरम ही छान लेना है और इसके बाद में आपको क्या करना है, इसको ठंडा होने देना है। बहुत सिंपल सा नुस्खा मैं आपको बता रही हूँ, लेकिन ये कारगर है। इससे आप देखना, आपको यानी कि पहली बार ही इसका इस्तेमाल करोगे, आपको इसका फ़ायदा नज़र आएगा। आपके कानों में कितनी ही साए साए की आवाज़ आती हो, सीटी बजती हो, दोस्तों आप देखना आपको पहले दिन से ही रिलीफ मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तो अभी आप देख सकते हैं ये अभी बहुत ज़्यादा गर्म है। तब तक दोस्तों आप क्या करें, वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों में शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ठीक है। और मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताना कि नुस्खा आपको कैसा लगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ठंडा हो चुका है। अब आपको इसको इस्तेमाल कैसे करना है, आपको लेना है कॉटन यानी कि रुई। रुई ले लीजिए, इसके 2 टुकड़े कर लीजिए और रुई लेने के बाद में आप इन दोनों टुकड़ों को इस प्याज के रस में आप डाल दीजिए। अच्छा, ये जो नुस्खा मैं आपको बता रही हूँ, इस नुस्खे को आपको ताज़ा ही बनाना है। आप ऐसा मत सोचें कि इसको हम एक बार बना लेंगे और स्टोर कर लेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं। तो आपको फ़ायदा भी नहीं करेगा, क्योंकि दोस्तों हमारे ये जो कान होता है, जो आँखें होती हैं, जो नाक होती है, ये बहुत, मैं आपको क्या बता दूँ, बहुत सॉफ्ट चीज़ होती है और इसमें आपको बहुत अच्छे से ध्यान लगा के काम करना है, ठीक है ना। आपको जब कभी नुस्खा बनाइए, आप प्याज का ताज़ा जूस निकालिए और नुस्खा बनाइए, इसका इस्तेमाल करिए। तो अब आपको क्या करना है, इसमें कॉटन डाल देना है और कॉटन का जो एक्स्ट्रा जो रस है इसमें प्याज का, इसको आप थोड़ा सा निकाल दीजिए। ये देखिए एक्स्ट्रा रस आप निकाल दीजिए और इस तरीके से आप इन दोनों कॉटन को, इन दोनों रुई को आप अपने कानों में लगा लीजिए। ये देखिए आप अपने कानों में इसको लगा लीजिए। आप इसे कितनी देर तक लगाएंगे, आधे घंटे तक, यानी 30 मिनट तक आप इस रुई को अपने कानों में लगा लीजिए, ठीक है। आपको रुई में बहुत ज़्यादा रस वगैरह नहीं लेना है। और इसको अगर आपके कानों में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो दोस्तों एक बार मेरे कहने से डॉक्टर को ज़रूर दिखाना, ठीक है।
और सिर्फ सीटी बजने की आवाज़ आ रही, लेकिन फिर भी कानों का जो चेकअप है ना, चेकअप आप जरूर कराना, और चेकअप कराने के बाद ही इस नुस्खे का इस्तेमाल करना। ठीक है, अगर मतलब हो सकता है कोई कान में कोई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो, कान वाली बात है दोस्तों, लेकिन सिर्फ सीटी बज रही है तो आप इस नुस्खे का इस्तेमाल करिए। आप देखना आपके कानों की जो सीटी बजना है, साए साए की आवाज़ आनी है, वो बिल्कुल बंद हो जाएगी। तो आप इसे आधे घंटे के लिए लगा लीजिए, और उसके बाद में आप इस कॉटन यानी इस रुई को निकाल दीजिए। निकालने के बाद में एक सूखी रुई लीजिए और उससे आप अपने कानों को साफ कर लीजिए। बस इतना सा आपको रोज नियम से करना है। आप इस नुस्खे का लगातार 1 महीने तक इस्तेमाल करिए। आपके कानों में सीटी बजना, साए साए की आवाज़ आना, कम सुनाई देना, बिल्कुल सब अच्छा हो जाएगा। अगर आपके दर्द है फिर भी आप इसको इस्तेमाल करिए, दर्द वगैरह तो आपका 2 से 3 दिन में ही चला जाएगा। तो इस नुस्खे का इस्तेमाल आपको दिन में 2 बार करना है, एक तो रात में सोने से पहले और दिन में किसी भी टाइम पर। तो 2 बार इसका इस्तेमाल करिए 1 महीने तक। आप देखना आपके कानों का दर्द, कानों में सीटी बजना, कानों में साए साए की आवाज़ बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी।